तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पीछे मेरे कुछ राइडर्स खड़े हैं और यहाँ पे बहुत से राइडर आए हुए हैं। आओ मैं आपको उनकी बाइक्स दिखाता हूँ। यहाँ पे अपाची R15 सारी मॉडिफाइड गाड़ियाँ हैं, देख सकते हो। बहुत सारे राइडर्स आए हुए हैं यहाँ पर। तो भाई लोग देख सकते हो अब यहाँ पे डुकाटी खड़ी है और ये कौन सी बाइक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सारी सुपर बाइक्स खड़ी है। सारे राइडर्स अपनी बाइक पर व्हीली टोपी बर्नआउट मार रहे हैं और बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है, बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पर जा करके। देख सकते हो यहाँ पे सारे Z900 ZX10 सारे यहाँ खड़े हैं। काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है यहाँ पे देख करके सीन। ये देखो जैसे यहाँ पे R15 व्हीली भाई आप क्या मारने वाले हो? मरना भी है व्हीली, ये व्हीली मारने की कोशिश कर रहे हैं। देख सकते हो ये मारेंगे व्हीली यहाँ इस पे।
एकदम मस्त आहे.